নজর রাখবো পরবর্তী সংবাদে ভারতবর্ষ স্বাধীনের গিরিবাসীরা উন্নয়নের বঞ্চনার অভিযোগ উন্নয়ন এখনো পর্যন্ত অধরা তাই যে মৌলিক একইভাবে চাহিদাগুলি রয়েছে বিশেষ করে পানীয় জল থেকে শুরু করে রাস্তাঘাট সব দিক থেকেই একেবারে চূড়ান্ত বেহাল দশা পরিলক্ষিত হচ্ছে রাজ্যের একাংশ প্রান্তে এমনই এক অভিযোগ এবার উঠে আসলো তেলিয়ামোড়া থেকে যেখানে জানা যাচ্ছে তিনটি মৌলিক দাবিকে সামনে রেখে ভোট বয়কট করা এলাকাবাসী অনর রয়েছেন সিদ্ধান্তে যতদিন না পর্যন্ত এই দাবি পূরণ হচ্ছে ততদিন তারা ভোটে অংশগ্রহণ করছে না এমনটাই অভিমত যদিও আমরা এই ছবি দেখেছিলাম অমরপুরের ক্ষেত্রে সেই অমরপুর থেকেই উঠে এসেছে আবারও সেই অভিযোগ যেখানে অমরপুরের ওমপি আর ডি ব্লকের অন্তর্গত ফুলকো এডিসি ভিলেজের অন্তর্ভুক্ত ছটেই গ্রাম যথাক্রমে সংটাং এক সংতাং দুই শংতাং তিন এবং তার সঙ্গে নোপাং লুম্বা। চম্পাতলি গন্ডা এক এই যে জায়গাগুলি রয়েছে প্রত্যেকটা জায়গাতে সমস্যা রয়েছে এলাকায় পানীয় জল রাস্তাঘাট এবং বিদ্যুতের ব্যবস্থা করে দেওয়া দাবি উঠে এসছে এলাকাবাসীর পক্ষ থেকে যতদিন না পর্যন্ত তাদের এই দাবি পূরণ হচ্ছে তারা ভোটে অংশগ্রহণ করবেন না এমনটাই অভিমত উঠে এসেছে অমরপুর থেকে কি বক্তব্য ওই সমস্ত গিরিবাসীদের কি অভিযোগ শুনুন হ্যাঁ এই নিয়ে बस अंतर यही है कि जब सीपीएम का यहाँ पे राज था तब मीडिया लोगों को कभी मौका नहीं दिया जाता था कि कहीं जितना भी रिमोट विलेजेस है जितना भी रिमोट गांव है आ, जहाँ जहाँ पे वोट बॉयकट के लिए आंदोलन किया गया था वो सब न्यूज़ को पहले दबाया दबाया दिया जाता था तो अभी आ, बस अंतर यही है कि सीपीएम के जमाने में न्यूज़ चैनल लोगों को मौका नहीं मौका नहीं दिया जाता था लेकिन अभी हमारे राज्य में बीजेपी का गवर्नमेंट है और एडीसी में तिप्रामा का गवर्नमेंट है इसलिए आज मीडिया के जरिए सोशल मीडिया के जरिए ये जो अभी वोट बॉयकट हो रहा है ये लोगों के सामने आया है तो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि जो संतांग अभी जो बोट बॉयकॉट किया ये बहुत पहले से ये उनका एक आंदोलन था सिर्फ संतांग ही क्यों त्रिपुरा की हर जगह जहाँ पे रियांग कम्युनिटी का विलेज हो गांव हो जहाँ पे कॉलेज का गांव हो जहाँ पे देवरमा का गांव हो सीधा मुद्दाबाद बोलने से आप बोल सकते हैं कि आप कह सकते हैं कि पिपरासा जो कम्युनिटी का जितना भी गांव है सब ऐसे ही है अभी तक डेवलपमेंट नहीं हुआ है सीपीएम 25 साल तक यहाँ पे शासन किया है कुछ भी किया नहीं है जो इंसान का जो ह्यूमन राइट्स होते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स होते हैं ये यह सब यहाँ पे दिया नहीं गया इसलिए आज लोगों का बहुत विक्षोभ है लोगों के ऊपर बहुत गुस्सा है और सरकार के ऊपर धीरे धीरे इनका जो विश्वास था वो विश्वास कटने लग गया है तो मैं ये समर्थक नहीं कर रहा हूँ कि ये संतान लोग ने बोत पॉयट किया मैं समर्थक कर रहा हूँ ऐसा बात नहीं है ये जो रियलिटी है त्रिपुरा का जो रियल सिचुएशन है यही है लेकिन मैं विश्वास करता हूं कि जो अभी जो गवर्नमेंट है राज्य में जो गवर्नमेंट है और सेंट्रल में जो गवर्नमेंट है वो सबके लिए काम करेंगे फिर भी हमने एक चीज अंतर यह देखा है कि राज्य में बीजेपी का गवर्नमेंट अभिजुक दिन दिन समस्या রয়েছেন এবং যার জন্য তারা ভোট পর্যন্ত বয়কট করেছেন উন্নয়নের অভিযোগ রয়েছে এবং যতদিন না পর্যন্ত এলাকাতে উন্নয়ন পৌঁছাচ্ছে ততদিন পর্যন্ত তারা কোন রকমের গণতান্ত্রিক উৎসবে অংশগ্রহণ করবেন না এমনটা অভিযোগ উঠে এসেছে গিরিবাসীদের পক্ষ থেকে ছোট্ট একটা বিরতির পর ফিরবো সঙ্গে থাকুন